क्या आप कभी अपने दोस्तों के साथ मजे कर रहे होते हैं, गाने सुन रहे होते हैं और आप उनसे बार बार ध्वनि यानी वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए कहते रहते हैं क्योंकि आपको कम सुनाई दे रहा है? क्या आप अक्सर कहते हैं माफ कीजिएगा सुनाई नहीं दिया, सॉरी, पार्डन मी, ऊंचा बोलिए, क्योंकि आप सुन नहीं पाए कि उन्होंने क्या कहा? तब आपको लगता है कि कहीं आप बहरे तो नहीं हैं। तो आप वास्तव में बहरे नहीं हैं, लेकिन शायद आंशिक रूप से बहरे हों या जल्द ही बहरे होने वाले हों। उम्र बढ़ने के साथ साथ कुछ लोगों की सुनने की शक्ति कम हो जाती है। वृद्ध लोगों में सबसे आम होने वाले हियरिंग लॉस को कहते हैं प्रेस्बिक्यूसिस। ऐसा तब होता है जब कॉक्लिया में पाए जाने वाले छोटे हेयर सेल्स उम्र बढ़ने के साथ बदलने लगते हैं। समय के साथ वो कमजोर और ढीले हो जाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या आप बहरे हैं? और ये जानने में हम आपकी मदद करेंगे। तो कुछ आवृत्तियां यानी फ्रीक्वेंसीज ऐसी होती हैं जो हम में से ज्यादातर लोग नहीं सुन सकते हैं और कुछ सुन सकते हैं। हम कुछ मूल आवृत्ति से शुरू करते हैं जिसे हम में से कई लोग सुन सकते हैं, जो है 8000 हर्ट्ज। इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में हर्ट्ज आवृत्ति की व्युत्पन्न इकाई है और इसे साइकिल्स पर सेकंड के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसका नाम हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का प्रमाण दिया था। तो 8000 हर्ट्ज आपको आसानी से सुनाई दे जाएगी। और अगर आप इसे नहीं सुन सकते हैं तो आपको सुनने में जरूर दिक्कत है। चलिए आइए कुछ टेस्ट करते हैं। अब जरा इसे सुनिए। साफ साफ सुनाई दिया ना? बहुत अच्छे। उम्मीद है आपने ठीक से सुना होगा। अब इसे सुनिए। यह है 12000 हर्ट्ज। ये ठीक से सुनाई दिया? आप में से कितने लोग 50 साल के ऊपर हैं? अगर हैं, तो उन्हें यह सुनने में थोड़ी सी परेशानी हुई होगी। तो आगे के टेस्ट के लिए मैं आपको सलाह दूंगा कि आप अपने हेडफोन जरूर लगा दें ताकि आपको बेहतर सुनाई दे। या फिर टेस्ट किसी शांत जगह पर सुने, भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं। सही सुना आपने? सुनाई दिया? अरे जानता हूं, परेशान कर रहा हूं। चलिए टेस्ट करते हैं। तो अगर आप 40 के ऊपर हैं तो इस वाली टोन को सुनने में आपको दिक्कत होगी, लेकिन एक बार कोशिश करके देखिए। ये है 14000 हर्ट्ज। चलिए सुनते हैं। तो सुना आपने? बहुत अच्छे। अगर नहीं तो कोई बात नहीं, यानी आप 40 के हैं या होने वाले हैं। वैसे घबराने की कोई बात नहीं। ऐसी कई फ्रीक्वेंसीज हैं जिन्हें बच्चे भी नहीं सुन सकते हैं, लेकिन उससे कुत्ते या बिल्लियां परेशान हो जाती हैं। चलिए टेस्ट पर वापस चलें। अब सुनिए ये है 15000 हर्ट्ज। और कई लोग इसे सुन नहीं पाएंगे, या जिनकी उम्र 25 से कम है वो ही इसे अच्छे से सुन पाएंगे। तो आप सब तैयार हैं? चलिए। सुना आपने? बहुत अच्छे। चलिए अब इस टेस्ट को थोड़ा सा और मुश्किल करते हैं। अब तैयार हो जाइए इसे सुनने के लिए। यह है 17000 हर्ट्ज। अगर आपने इसे ठीक से सुन लिया और आपकी उम्र 18 से ज्यादा है तो आप बहुत लकी हैं। और सबसे आखिर में है 18000 हर्ट्ज। सुना? वाओ! लेकिन अगला वाला मैं जानता हूं कि कोई नहीं सुन पाएगा, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इंसान 20,000 तक की फ्रीक्वेंसी को ही सुन सकता है। तो चलिए सुनते हैं कि 20,000 हर्ट्ज कैसे सुनाई देते हैं। ये है 20,000 हर्ट्ज। नहीं सुनाई दिया ना? कोई बात नहीं। कैसा हो अगर आप अपने बचपन के खूबसूरत पलों को फिर से जी ले तो? कैसा हो अगर आपको अभी ये पता चल जाए कि आप बूढ़े होने के बाद कैसे लगेंगे? क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे हम गुजरे दिनों या आने वाले दिनों की झलक देख सके? क्या टाइम ट्रेवल मुमकिन है? वैसे सच तो ये है कि हम सभी टाइम ट्रेवल करते हैं। हालांकि इस बात पर पूरी तरह से दावा नहीं किया जा सकता। सभी वैज्ञानिक ये नहीं मानते कि टाइम ट्रेवल मुमकिन है। कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि ये खतरनाक है और यदि कोई व्यक्ति इसे करने की कोशिश करता है तो ये घातक हो सकता है। लेकिन इस क्यूरियस पंथी वाले सवाल ने मेरी तो नींद ही उड़ा दी है। तो इसका जवाब जानने के लिए हमारे चैनल क्यूरियस पंथी को अभी सब्सक्राइब करें। 20वीं सदी के एक वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन ने स्पेशल रिलेटिविटी नाम की एक थियोरी बनाई थी। आइंस्टाइन की इस थियोरी के अनुसार समय का तेज या धीमा होना इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस चीज के समक्ष कितना तेज चल रहे हैं। जितना तेजी से हम अंतरिक्ष में यात्रा करते हैं, उतनी ही धीमी गति से हम समय में यात्रा यानी टाइम ट्रेवल करते हैं।
चलिए अब स्पेशल रिलेटिविटी को ट्विन पैराडॉक्स के उदाहरण के जरिए समझते हैं। ट्विन पैराडॉक्स जैसे प्रयोग स्पेशल रिलेटिविटी को समझने के लिए बनाए गए हैं, जिनमें दो जुड़वा भाई शामिल हैं, जैक और जॉन। जॉन ने फैसला किया कि वो अंतरिक्ष में जाएगा, वो भी तेज रफ्तार से चलने वाले रॉकेट में, और दूसरा भाई जैक यहीं नीचे रहने का फैसला करता है। मान लीजिए इस वक्त दोनों की उम्र 15 साल है। जब जॉन ने पृथ्वी से एक अंतरिक्ष यान में बैठकर जाने का फैसला किया तो उस यान की रफ्तार लाइट की स्पीड की 99.5% थी, जो शायद अब इस दौर में मुमकिन नहीं है। और वहां जाकर जॉन ने अपने सिर्फ 5 जन्मदिन बनाए। तो जब वो 20 साल का हुआ तो अपने घर लौटा और उसने देखा कि उसका भाई जैक अब 65 साल का हो गया है और अपने पोते पोतियों के साथ मजे कर रहा है। क्योंकि जॉन के लिए समय बहुत धीरे चला, इसलिए उसने सिर्फ 5 जन्मदिन बनाए, और वहीं उसका जुड़वा भाई जैक अपने 50 साल भी पूरे कर चुका था। है ना मजेदार? लाइट की स्पीड के करीब जॉन अपने स्पेसशिप में था और अपने जुड़वा भाई के मुकाबले बहुत धीरे उसकी उम्र बढ़ रही थी। लेकिन क्या ये सच में टाइम ट्रेवल है? शायद उस तरह नहीं जैसे हम सोचते हैं, लेकिन अंतरिक्ष और समय की बात करें तो ऐसा ही होता है। तो अगर जॉन का सफर 2003 में शुरू हुआ तो सिर्फ 5 सालों में ही वो 2053 में पहुंच गया, और वहीं जैक को 50 साल लग गए। इसका मतलब यह हुआ कि जॉन टाइम ट्रेवल कर रहा था। अब तक हमने आने वाले समय के टाइम ट्रेवल की बात की है, लेकिन क्या समय में पीछे जाना मुमकिन है? टाइम ट्रेवल के बारे में सुनकर दिमाग हिल जाता है। कैसा हो अगर आप समय में पीछे जाएं और अपने मम्मी पापा को मिलने ही ना दें? लेकिन अगर वो मिलेंगे ही नहीं तो आप पैदा कैसे होंगे? और अगर आप पैदा ही नहीं होते तो समय में पीछे जाकर उन्हें एक दूसरे से मिलने से कैसे रोकते? ऐसे कई पहलू हैं जो हमें इस बात का कारण देते हैं कि समय में पीछे जाना क्यों संभव नहीं है। आइए जरा उन पैराडॉक्स या पहलुओं पर भी नजर डाल लेते हैं। ग्रैंडफादर पैराडॉक्स। मान लीजिए आप समय में पीछे चले गए हैं और अपने दादाजी की जान ले ली है, तो अब आपके पापा का जन्म नहीं होगा और ना ही आपका होगा। तो अगर आप पैदा ही नहीं होंगे तो आपके दादाजी को कौन मारेगा? क्यों? बज गई ना ज्ञान की घंटी। हिटलर पैराडॉक्स। आपने टाइम ट्रेवल किया और पीछे चले गए, उसके बाद आपने हिटलर को मार दिया। इतिहास बदल जाएगा और अब हिटलर भी नहीं होगा। तो जब हिटलर ही नहीं होगा तो आपको समय में पीछे जाने की जरूरत ही क्या है? इन्फिनिट लूप पैराडॉक्स। एक आदमी समय में पीछे जाता है और एक औरत से शादी करता है। उसके बाद वो हाल के समय में वापस आ जाता है और अब वो औरत गर्भवती है और उसका एक बच्चा भी हो गया। सालों बाद वही बच्चा समय में वापस जाता है और उसी औरत से शादी करता है। तो अब ये सोचना मुश्किल है कि कौन बेटा है और कौन बाप है। अगर ये सारे वैज्ञानिक सही हैं तो ऐसा टाइम ट्रेवल करने से पैराडॉक्स हो सकता है। तो इसका मतलब है कि हमें जवाब मिल गया, पिछले समय में वापस जाना मुमकिन ही नहीं है। तो अगर सवाल ये है कि क्या फ्यूचर का टाइम ट्रेवल किया जा सकता है, तो जवाब है हाँ। लेकिन अगर पीछे समय की बात करें तो ना। क्या हो अगर पूरी दुनिया से सारी मधुमक्खियां मर जाएं? कुछ का कहना है कि दुनिया में आग लग जाएगी और कुछ का कहना है कि चारों तरफ बर्फ ही बर्फ होगी। क्या आपने कभी सोचा है कि दुनिया कैसे खत्म होगी? अल्बर्ट आइंस्टाइन की थ्योरी के अनुसार यदि दुनिया की सभी मधुमक्खियां खत्म हो जाएं, तो इंसान सिर्फ अगले 4 सालों तक ही जिंदा रह पाएगा। डरावना है ना? लेकिन सच भी है। लेकिन मधुमक्खियां इतनी महत्वपूर्ण क्यों हैं? और वास्तव में क्या होगा अगर सारी मधुमक्खियां मर गईं तो? इंसान मधुमक्खियों को लेकर उलझन में रहता है। इनसे हमें शहद तो मिलता ही है, लेकिन साथ ही ये हमें दर्दनाक डंक भी मार सकती हैं। लेकिन इसके बावजूद भी ये खास क्यों हैं? और अगर सारी मधुमक्खियां मर जाएं तो क्या होगा? खैर, हमें मोम और शहद तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, लेकिन इसके अलावा और भी बहुत कुछ होगा। दुनिया में मधुमक्खियों की 20,000 से भी ज्यादा प्रजातियां हैं। वो इंसेक्ट पॉलिनेटर्स का सबसे खास समूह है और कुछ इस तरह काम करती हैं। मधुमक्खी रस चूसने के लिए फूल पर जाती है। फूल से निकलने वाला पॉलन मधुमक्खी के शरीर से चिपक जाता है। मधुमक्खी फिर उसी पॉलन को दूसरे फूल तक ले जाती है, जिसमें थोड़ा पॉलन उन फूलों के रिप्रोडक्टिव पार्ट्स में चिपक जाता है और इस तरह पॉलिनेशन प्रोसेस पूरी हो जाती है। कई मधुमक्खियां तो इन फूलों के साथ विकसित होती हैं और फूल उनकी जिंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुके हैं। अगर मधुमक्खियां पॉलिनेशन नहीं करेंगी तो पौधे खत्म हो सकते हैं। उदाहरण के लिए ब्लूबेरीज और चेरीज 90% तक मधुमक्खियों द्वारा किए गए पॉलिनेशन पर निर्भर करती हैं। इतना ही नहीं, हर रोज जो हम फल, सब्जियां, बीज और नट्स खाते हैं, उनके उगने में 70% काम मधुमक्खियां ही करती हैं। लेकिन सिर्फ पौधे ही नहीं है जो मधुमक्खियों पर निर्भर करते हैं, जानवरों को भी उन्हीं का सहारा है। वो अपने खाने के लिए मधुमक्खियों पर निर्भर करते हैं।
अगर सारी मधुमक्खियां मर जाएं, तो धीरे धीरे जानवर भी नहीं बचेंगे। मधुमक्खियों की वजह से ही कई बीज, फल और बेरीज मिलती हैं, यानी कि ऐसा खाना जो जानवरों के लिए बहुत जरूरी है। इन सभी कारणों की वजह से हमारा इकोसिस्टम बिगड़ जाएगा और उसी से इंसानों की जिंदगियों पर भी भारी प्रभाव पड़ेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस पृथ्वी पर रहने वाले 780 करोड़ लोगों को जीने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ेगी। हम जो 3 वक्त का खाना खाते हैं, उनमें से एक मधुमक्खियों की वजह से आता है। आज हमें जो खाना आसानी से मिल रहा है, उसके उत्पादन में धीरे धीरे कमी आने लगेगी और सुपरमार्केट में फल और सब्जियां आधी मात्रा में होंगे। बहुत ही आम सी चीजें जैसे बादाम, सेब, ब्रोकली, स्ट्रॉबेरी, खीरे और यहाँ तक कि कॉटन से लेकर अल्फाल्फा के बीज जो डेयरी फीड के लिए उपयोग किए जाते हैं और मधुमक्खियों द्वारा पॉलिनेशन से ही मिलते हैं, ये सब गायब हो जाएंगे। जरा सोचिए, ये छोटी सी गड़बड़ हमारे लिए कितनी बड़ी मुसीबत ला सकती है और भारी बदलाव आ सकते हैं। आइंस्टाइन के अनुसार मधुमक्खियां नहीं होंगी तो पौधे नहीं होंगे, ना ही जानवर होंगे और ना ही इंसान। सोचकर डर लगता है ना? इससे भी डरावना यह है कि मधुमक्खियों की तादाद कम होती जा रही है। वैज्ञानिक और मधुमक्खियां पालने वाले लोग छत्तों को बचाकर रखने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले मधुमक्खियों को बचाने का इतना ज्यादा प्रयास कभी नहीं किया गया था। मधुमक्खियों की कॉलोनी एक बहुत बड़ी समस्या का सामना कर रही है, जिसे कॉलोनी कोलैप्स डिसऑर्डर कहते हैं, जिसका मतलब है अचानक मधुमक्खियों की पूरी कॉलोनी खत्म हो जाना और इनमें सिर्फ वही मधुमक्खियां बच रही हैं जो स्वस्थ हैं। मधुमक्खियों की विशाल संख्या हर साल मर जाती है और वैज्ञानिकों का मानना है कि इसका कारण इंसानी गतिविधियां हैं। कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग, इंसानों द्वारा किया गया जलवायु परिवर्तन, मधुमक्खी का खराब पालन और उनके रहने की जगह को ठीक से न रखना, ये सारे कारण मधुमक्खियों की आबादी को खत्म कर रहे हैं। तो हम उन्हें कैसे बचा सकते हैं? इसकी शुरुआत में हमारी आने वाली पीढ़ियों को मधुमक्खियों और उनसे होने वाले फायदों के बारे में बताना होगा। वो खतरनाक नहीं होती हैं, वो फूलों पर बैठती हैं और तब तक इंसानों पर हमला नहीं करती जब तक उन्हें खतरा महसूस नहीं होता। उनके बारे में जानने से हमें उन्हें और समझने का मौका मिलेगा। चलिए बी फ्रेंडली पौधे लगाने की कोशिश करते हैं। मधुमक्खियों को ढेर सारे पौधों की जरूरत पड़ती है ताकि वो अपना छत्ता बना सकें। हमें कीटनाशकों का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए और स्वॉर्म्स को बचाना चाहिए। अगर आपको एक नजर आए तो अपने लोकल बी कीपर को बता दें। कम से कम एक छत्ते की देखभाल की जिम्मेदारी भी लें। हम जानते हैं कि इनके डंक से आपको बहुत ज्यादा तकलीफ पहुँचती है, लेकिन हमें इन प्यारी सी मधुमक्खियों की बहुत जरूरत है, तो इन्हें बचाने की कोशिश जरूर कीजिए। कुदरत का ध्यान आप रखिए और कुदरत आपका ध्यान रखेगी। जिम्मेदार बनिए, अच्छे बनिए और हमेशा खुश रहिए। क्या आपको नहीं लगता कि एनिमल किंगडम में इंसान सबसे अजीब प्राणी है? वैसे ये सब आपको हमारी रोजमर्रा की अजीब और बेढंगी हरकतों में नजर आ जाएगा। हम अपनी उंगलियां चटकाते हैं, हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, ठंड लगने पर कांपते हैं, देखते हैं लेकिन पलक झपकाते हैं, हमारी आंखों में धब्बे देख सकते हैं, प्याज काटते वक्त रोते हैं, डकार मारते हैं, फाट करते हैं, खुजली, छींक, बदबू सूंघ सकते हैं और एक साथी के लिए कितना संघर्ष करते हैं, और सबसे अजीब, खुद को गुदगुदी नहीं कर सकते। आज हम इंसानी शरीर के बारे में 7 अजीब और मजेदार तथ्यों के बारे में जानेंगे। पहला, शर्माना। सिर्फ इंसानों को ही शर्माने या ब्लश करने के लिए जाना जाता है। अपने साथ कुछ अजीब होने पर आपके चेहरे की त्वचा के ब्लड वेसल्स के फैलाव के कारण आप ब्लश करने लगते हैं। चार्ल्स डार्विन के मुताबिक ये सबसे अजीब और सबसे ज्यादा मानवीय है और ये भावना सिर्फ और सिर्फ इंसानों के अंदर ही होती है। दूसरा, जीभ। जीभ में लगभग 8000 टेस्ट बड्स होते हैं। हर एक में 100 से ज्यादा सेल्स होती हैं, जो खाने का स्वाद लेने में आपकी काफी मदद करती है। टेस्ट बड्स सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं जिससे आपको मीठे, नमकीन, खट्टे, कड़वे और उमामी जैसे स्वाद का अनुभव होता है। हमारी जीभ 8 आपस में जुड़ी मांसपेशियों से बनी होती है, जो हाथी की सूंड या ऑक्टोपस के टेंटिकल्स जैसी ही होती है। तीसरा, दिल। इंसान का दिल एक औसत जीवन काल में 300 करोड़ से भी ज्यादा बार धड़कता है और आपका दिल एक दिन में 1 लाख से भी ज्यादा बार धड़कता है। इसका मतलब है कि हर दिन हमारी रगों में कम से कम 2000 गैलन खून दौड़ता है। दिल इकलौती ऐसी मसल है जो कभी थकती नहीं है, इसलिए आपको अपने दिल का बहुत ध्यान रखना चाहिए, खासकर तब जब आपको पता हो कि ये आपके लिए कितना काम करता है। चौथा, इंसान बायोल्यूमिनेसेंट होते हैं। बायोल्यूमिनेसेंस का मतलब है कि एक जीवित जीव द्वारा प्रकाश का उत्पादन और एमिशन। जी हाँ, हम प्रकाश छोड़ते हैं। हालांकि सिर्फ इंसान ही वो प्रकाश नहीं देख सकते। ये प्रकाश उन लेवल से 1000 गुना कम होता है जिन्हें हमारी आंखें ठीक से देख पाती हैं, इसलिए हमें वो नजर नहीं आता।
लेकिन सच तो ये है कि हम सब चमकते हैं। 5वां, सिर्फ इंसान ही ऐसे जीव हैं जिनकी ठुड्डी होती है। भले ही ये बात सुन के आप अपनी ठुड्डी खुजला रहे हों, लेकिन ये सच बात है। सिर्फ इंसान ही ऐसे होते हैं जिनकी ठुड्डी होती है। आपने खुजलाई ना? हाँ, ठुड्डी हमारे चेहरे का सिर्फ निचला हिस्सा ही नहीं, बल्कि जबड़ों से बाहर निकली हुई छोटी सी हड्डी भी होती है। वैसे ये सुनने में अजीब तो लगेगा, लेकिन सिर्फ हम ही ऐसे हैं जिनकी ठुड्डी होती है। यहाँ तक कि चिंपैंजीज और गोरिल्लास, जो कि हमारे सबसे करीबी रिश्तेदार हैं, उनके भी ठुड्डी नहीं होती है। अजीब है ना? 6ठा, रक्त वाहिकाएं यानी ब्लड वेसल्स। अगर आपको इन्हें एक सिरे से दूसरे सिरे तक रखना है, तो मानव शरीर में पाई जाने वाली रक्त वाहिकाएं पूरी पृथ्वी के इर्द गिर्द 4 बार घूम सकती हैं, और हमारी आर्टरीज, नसें और सेल्स लगभग 1 लाख मील तक फैल सकती हैं। 7वां, नाक। इंसान की नाक लगभग 1 करोड़ गंध का पता लगा सकती है। गुलाब की खुशबू, कॉफी, नींबू, इत्र, पॉपकॉर्न, इन सब की खुशबू पहचान सकती है। 1 करोड़ गंधों की बात करें तो ये उनमें से सिर्फ कुछ ही हैं जिनका फर्क इंसान की नाक और दिमाग ही कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं घंटों लिफ्ट में फंस जाने के बारे में। सुनकर ही डर गए ना? अगर आपको लिफ्ट, हवाई जहाज, सार्वजनिक बाथरूम या भूमिगत मार्ग से डर लगता है, और यहाँ तक कि इनके ख्याल से ही आप कांप जाते हैं, तो आपको संवृत्ति भीति यानी कि क्लॉस्ट्रोफोबिया है। तो आखिर क्लॉस्ट्रोफोबिया होता क्या है? ये एक तरह का डर है जो आपको बंद और तंग जगहों से लगता है। आपको ऐसा लगता है कि आप शायद यहाँ से कभी भी बाहर नहीं निकल पाएंगे और ऐसे ही फंसे रह जाएंगे। लेकिन ये होता कैसे है? इसका मुख्य कारण है दिमाग में न्यूरोट्रांसमीटर्स के असंतुलन की वजह से आपको घबराहट होना। दिमाग में घबराहट का केंद्र बंद हो जाता है, जबकि घबराने की कोई बात भी नहीं होती। इससे इंसान अस्थिर हो सकता है, उसे चक्कर आ सकता है, पागल हो सकता है, नियंत्रण खो सकता है, और यहाँ तक कि उन्हें ऐसा भी लगता है कि वो मर जाएंगे। एक अध्ययन से पता चला है कि दुनिया की 5 से 10% आबादी गंभीर क्लॉस्ट्रोफोबिया से प्रभावित है। लेकिन यह भी जानने में आया है कि इनमें से कुछ ही लोग इसका इलाज करवाते हैं। ऐसे कई कारण हैं जिनकी वजह से क्लॉस्ट्रोफोबिया हो सकता है। हम आपको उनमें से कुछ खास कारण बताएंगे। पहला कारण, कंडीशनिंग या बचपन का डर। अगर किसी के साथ अतीत में कोई ऐसी घटना हुई है जिसमें व्यक्ति छोटी सी जगह में फंस गया हो, जैसे कि लिफ्ट या अलमारी में, वो भी लंबे समय के लिए, तो ये क्लॉस्ट्रोफोबिया का एक प्रमुख कारण हो सकता है। अगर कल आपके साथ ऐसा कुछ होता है तो आपको अपने अतीत की घटना याद आ जाती है और आप घबराने लगते हैं। हालांकि ऐसा आपके साथ बचपन में हुआ होता है, लेकिन बड़े होने के बाद भी आपका वो डर आपके अंदर से नहीं जाता, और अक्सर MRI मशीन के अंदर मरीजों को क्लॉस्ट्रोफोबिक महसूस होता है। दूसरा, जेनेटिक फैक्टर्स या पैदाइशी कारण। मनोवैज्ञानिकों और मनोचिकित्सकों ने घबराहट की समस्या और क्लॉस्ट्रोफोबिया के बीच एक संबंध भी पाया है। एक अध्ययन से पता चला है कि जिन्हें घबराहट की समस्या है, उनमें आम आदमी के मुकाबले छोटे एमिग्डालाए होते हैं, यानी हमारे दिमाग का वो हिस्सा जो डर को संसाधित करता है। ये छोटा आकार आनुवंशिक होता है, और परेशानी तब शुरू होती है जब दिमाग को डर और खतरे दोनों को एक साथ समझने में दिक्कत होती है। तीसरा कारण, नियर स्पेस या करीब आने का डर। एक और अध्ययन से पता चला है कि क्लॉस्ट्रोफोबिया प्रत्येक व्यक्ति के दूसरों के करीब आने से संबंधित है। ज्यादातर लोगों की पर्सनल स्पेस केवल उनके हाथों जितनी होती है। वहीं जिन्हें क्लॉस्ट्रोफोबिया होता है, वो लोगों से बहुत दूर ही रहना चाहते हैं, और जैसे ही कोई उनके करीब आने की कोशिश करता है, उनका दम घुटने लग जाता है। एक अध्ययन से यह भी पता चला है कि पुरुषों की तुलना में महिलाओं को क्लॉस्ट्रोफोबिक होने की अधिक संभावना है। चौथा कारण, एक्रोफोबिया यानी ऊंचाई का डर। शोधकर्ताओं का यह भी मानना है कि क्लॉस्ट्रोफोबिया का संबंध एक्रोफोबिया से हो सकता है, जो कि ऊंचाई का डर है। इसके पीछे कारण यह है कि क्लॉस्ट्रोफोबिया वाले लोग क्षैतिज जगहों को कम आंकते हैं, उसी तरह से एक्रोफोबिया वाले लोग खड़े स्थानों को ज्यादा आंकते हैं। अन्य वैज्ञानिकों का मानना है कि हम सभी को क्लॉस्ट्रोफोबिया होता है, और यह हम सभी के अंदर, लेकिन हमारे आनुवंशिक यानी कि जेनेटिक कोड में कहीं दबा हुआ होता है। यानी कि हम अब भी ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को क्लॉस्ट्रोफोबिया क्यों होता है, और एंजाइटी यानी कि चिंता की तरह इसका भी कोई इलाज नहीं है। क्लॉस्ट्रोफोबिया का इलाज आमतौर पर मनोचिकित्सा द्वारा किया जाता है। विभिन्न प्रकार के परामर्श आपको अपनी घबराहट और पुराने डर को दूर करने में मदद करते हैं, लेकिन आपके लिए हमारे पास भी कुछ सुझाव हैं जो इससे निपटने में आपकी मदद कर सकते हैं।
धीरे धीरे सांस लें और प्रत्येक सांस के साथ 3 तक गिनें। किसी ऐसी चीज पर ध्यान लगाएं जिससे आप सुरक्षित महसूस करते हैं, जैसे कि समय कितनी जल्दी से गुजर रहा है, या ये सोचें कि आप इस दिक्कत से बहुत जल्दी निकल जाएंगे। खुद को बार बार याद दिलाएं कि आपका डर और ये चिंता दूर हो जाएगी। खुद के डर को चुनौती दें, जैसे कि ऐसी पुरानी बातें जिनसे आपको डर लगता है, और ये सोचें कि ये सब बेकार की बातें हैं, कोई डरने की जरूरत नहीं। अपना ध्यान किसी खुशी देने वाली बात पर लगाएं, जैसे कि हैरी पॉटर की किताबों में कहा गया है, उन्हें पेट्रोनस की तरह इस्तेमाल करें। ऐसा करने से यकीनन आपका डर कहीं गायब हो जाएगा।